तो ये एनसीसी का 5 एचपी का कंप्रेसर है दोस्तों, 70 mm इंटू 70 mm का पिस्टन है इसका। और हम इसमें रिंग बिठा रहे हैं नया। ये इसका पिस्टन है और इसका लाइनर है। ये ऐसे करके इसमें चला जाता है और आगे पीछे मूवमेंट करता है इसे। तो आज मैं इसमें रिंग बिठाने वाला हूँ और इसका रिंग चेक करते हैं अपन कैसे बराबर रिंग बैठता है। तो यहाँ से देखिए, इसको पुश करना है ऐसे और ऐसे दबा देना है। तो इसमें बिल्कुल भी गैप नहीं है, ये देख सकते हैं आप, इतना बिल्कुल बाल बराबर गैप होता है। तो यही रिंग का होता है कि भाई रिंग में स्टैंडर्ड जो है गैप कितना होता है। तो इसका पूरा प्रोसेसिंग समझने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें।